नमस्कार किसान भाइयों, मेरे साथ में है मैसी फर्ग्यूसन का 254 DI और ये ट्रैक्टर आपको दिखने में काफी जबरदस्त मिलता ही है। साथ ही यहाँ पर आपको पावर भी जबरदस्त देता है। 3 सिलेंडर के इंजन के साथ में 50 हॉर्स पावर की पावर आपको इससे मिल जाएगी और ये ट्रैक्टर आपको 2 व्हील ड्राइव और 4 व्हील ड्राइव दोनों ही ऑप्शंस में मिल जाता है। 2050 किलोग्राम लिफ्टिंग कैपेसिटी आपको यहाँ कंपनी देती है। पावर स्टीयरिंग आपको यहाँ पर मिल जाता है। सेमी डिजिटल मीटर इसके साथ में दिया जाता है। कीमत की बात करें तो 9 लाख रुपए से शुरू होता है और 10,25,000 रुपए तक आपको इसकी कीमत मिलती है। अब इस कीमत पर ये ट्रैक्टर आपको कैसा लगा जरा कमेंट बॉक्स में बताइए। साथ ही ट्रैक्टर जंक्शन पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और यदि इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो फॉलो करना ना भूलें इसी तरह के और वीडियोस के लिए।